ओ ये देख आज मैं क्या लेके आया हूँ। ओ ये क्या लाया है इस बॉक्स में? अरे दिवाली के पोल्यूशन से बचने की चीज है। हैं? ऐसा क्या है इसमें जो हमें पोल्यूशन से बचा लेगा? चल अब खोलूं इसे। रुक, अब आगे मैं खोलूंगी इसको। देख कैसा लग रहा है? बढ़िया लग रहा है, चल चला के देखते हैं इसको। चल ठीक है, लगा लियो। अब चलाऊं मैं? हाँ तू प्लग ऑन कर, फिर मैं रिमोट से चलाता हूँ। ठीक है, चला दिया। ये ले, मैंने भी कर दी पावर ऑन। ओए मस्त हवा आ रही है, एकदम प्योर। हाँ यार, ठंडी भी है और प्योर भी है ना। अब ये मेरे रूम में लगेगा। वैसे भी मैं दिवाली के पोल्यूशन से ना बीमार हो गई हूँ। क्यों भाई, तेरे रूम में क्यों लगेगा? अच्छा, PS5 तूने लिया था ना, तो अभी मेरा हो गया। ठीक है ना, चला जा यहाँ से। क्या यार, कितनी गंदी है। कोई बात नहीं, रिमोट तो मेरे पास ही है, कैसे चलाएगी।